भाई एकदम तगड़ा जगह डेजी को अभी लेके आए हैं एकदम भाई। इधर पानी चल रहा था, नहर चल रहा था गाइस, एकदम खेत है गाइस अगल बगल। और गाइस डेजी भी पूरा गंदा हो चुकी है अभी। और गाइस मन तो कर रहे हैं यहीं पे मैं नहा लूँ, पर गाइस नहा के कोई फ़ायदा नहीं होगा, मैं भी गंदा हूँगा, साथ साथ डेजी भी गंदी होगी। तो गाइस अभी चलिए थोड़ा आगे चलते हैं। क्या ही गंदा वाला गाइस व्यूअर है, क्या ही मस्त व्यूअर है। अभी चलिए गाइस वापस आते हैं हम लोग। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। भैया यहाँ पे तो गंदा वाला सीन हो गया। रिशु पूरा आ रहे थे जूसे में मेरे पीछे, तो गैस इनका गंदा वाला सीन हो गया है। गैस अभी के लिए इतना ही, गैस अभी चलते हैं रिशु के घर पे।